So what are the pending sections now? If you remember, these are the pending sections. जो ये sections है ना, ये पूरे sections अभी pending है. These sections we are supposed to complete. 194 LA IA both are in relation to immovable property. Immovable property. Yes. One is compulsory acquisition. One is other than compulsory acquisition. याद है ना? Yes sir. Yes sir. ICA के joint development agreement. Yes. MA के क्या है? Individual HF. Individual HF. Who are making some specific payment? Yes, and yes, whose last year books of our accounts are not subject to audit. So a different audit. Section here. This section thoda hatke section hai. NA ke cash withdrawal. Cash withdrawal. Yes, e-commerce operator making payments. E-commerce participants. Participants. 194 EA ke kya hai? Payment to non-resident sports person. Entertainer association. Start karenge? Yes, sir. Chalo. Give the heading 194. नेक्स्ट सेक्शन डालो टीडीएस ऑन पेमेंट फॉर इमोबल प्रॉपर्टी टीडीएस ऑन पेमेंट फॉर इमोबल प्रॉपर्टी एक है 194 LA एक है 194 IA थोड़े सेक्शन नंबर याद करने पड़ेंगे ओके आप लोगों को Yes, sir. 194 LA, 194 IA. Start करूं? Yes, sir. ये कॉपी करना पड़ेगा ना लिख ही देता हूँ नो इश्यूज फर्स्ट वन हु शुड बी द पेयर पेयर कैन बी एनी पर्सन यहाँ पे भी एनी पर्सन कोई भी बंदा Yes, sir. Who should be the payee? Payee कौन रहेगा? Resident. Resident. Payee should be a resident person. Here also resident person. मतलब आप payment किससे खरीद रहे property? एक resident person से खरीद रहे indirectly. Yes sir. Property India में रहने वाले के कोई rule नहीं है. Please. Point number three. Payment for what? Yes or no? Yes, sir. Payment is for compulsory acquisition of immovable property. Bracket mein other than agriculture land. Correct, na bhai? This is for purchase of immovable property. Purchase of immovable property. Where the sale value is greater than or equal to 50 lakhs. Oh, मैं sale value मतलब agreement for sale ही पढ़ रहे हैं हम stamp duty value से कोई लेना देना नहीं है. Yes, sir. If the sale value is greater than or equal to 50 lakhs, this section will apply. Point number four. Rate of TDS है ना भाई? Yes, sir. Yes, sir. Rate of TDS यहाँ पे आके at the rate of 10% यहाँ पे आके at the rate of 1% देखे तो बहुत ही दोनों भी मौक लिए पर रेट को कैसे करके डिसाइड करते नहीं पता 10% is too high actually compensation कम मिलता है TDS बहुत ज्यादा लगा दिए लोग second case में actually the transaction is at market value तो maybe government is of that opinion point number five Timing of deduction of TDS. This is at the time of payment. This is at the time of payment or at the time of credit, whichever is earlier. Yes, at the time of payment or the time of credit, whichever is earlier. John? Yes, sir. Point number six. When no TDS. When no TDS. Yahan pe, if payment does not exceed 2 lakh 50 thousand. Yeah, does not exceed 2,50,000. If 2 lakh ke andar payment to no TDS. Obviously, payer pay relationship rehna hai, okay? Yes, sir. Payer pay relationship rehna hai, then 2.5 lakh. Yes. Yahan pe, if payment matlab, I can simply write if agreed value, if sale value is less than 50 lakhs. This is including
including payment for all charges, all facilities, including payment for all facilities, car parking, है ना भाई? Yes sir. एक्सेट्रा सबको मिला के 50 लाख के अंदर नहीं, 50 लाख से कम. Yes sir. Less than if you observe the symbol. Yes sir. Yes sir. Less than 50 लाख से तो ही अगर equal to भी हो गया तो TDS will apply. Yes sir. Very easy simple section. Do you agree? Yes sir. Note under section 194 IA. Property may be situated in India or outside India. अरे बोलो ना. Yes sir. Yes sir. Because आप resident को pay कर रहे, resident के लिए global income taxable है. Yes. वो इंडिया की property बेचे, foreign की property बेचे, TDS का section लग जाएगा, ध्यान से. Yes sir. Point number 2. Stamp duty value is irrelevant. Stamp duty value is irrelevant for TDS purposes. As TDS is deducted on sale value. Do you agree? Yes, sir. Yes, sir. Can say. Point number 3. In the hands of seller के हाथ में section 50C और 43CA मैटर एक्ट. सर ये क्या है सर? 50C क्या है? कैपिटल गेन्स के लिए रिलेवेंट है. 43CA बिजनेस एंड प्रोफेशन के लिए. ऐसे ही in the hands of buyer, section 56 subsection 2 clause 10 may attract. मतलब मैं इंडायरेक्ट में आपको प्रिपेयर कर रहा हूं कि लैंड एंड बिल्डिंग के केस में थोड़ा केयरफुल हो जाना आप लोग. एक साइड टीडीएस रह सकता है, सेलर के हाथ में कैपिटल गेन्स तो बिजनेस इनकम रह सकता है, बायर के हाथ में गिफ्ट रह सकता है. बहुत ड्रामा है. यस सर. क्लियर? यस सर. So TDS on payment for immobile property. We have done with it. एक बार देख लेते हैं कुछ मिस कर दिए क्या. पहले 194 IA देख लो. Payer may be any person. Payee should be resident person. Yes, sir. Problem is situated anywhere. TDS should be deducted at the time of payment बोल रहा है और credit whichever is earlier. Correct. Rate of TDS is only 1%. Hello. Yes. Yes, sir. Yes, sir. क्या बोल रहे हैं? TDS will attract only when the consideration for acquisition is 50 lakhs or more. Yes, not sir. A big deal. ठीक है, ये तो point important नहीं है. ये government क्या बोलती है? TDS of deductor of TDS is not under obligation to obtain TAN. ठीक है, you can deposit the TDS using PAN. वो normal point है, छोड़ो. ये है important point. ये point में government क्या बोलती है? देखो, consideration for transfer of immovable property मतलब क्या? अब imagine घर की value है 48 lakhs. कार पार्किंग प्लस एमिनिटीज 5 लाख एक्स्ट्रा, तो 48 + 5 पूरा मिला के देखना है. यस सर. इन अ केस इफ यू आर पेइंग एनी एडिशनल अमाउंट टुवर्ड्स एमिनिटीज दैट शुड आल्सो बी एडेड. यस सर. सो कंसीडरेशन फॉर ट्रांसफर ऑफ इमोबल प्रॉपर्टी शैल इंक्लूड ऑल चार्जेस ऑफ द नेचर ऑफ क्लब मेंबरशिप फी, कार पार्किंग फी, इलेक्ट्रिसिटी और वाटर फैसिलिटी फी, मेंटेनेंस फी, एडवांस फी और एनी अदर चार्ज ऑफ सिमिलर नेचर which are incidental to transfer of immovable property. Yes, sir. अगर आप घर बेचते समय जो घर खरीद रहे हैं वो और भी कुछ additional amount pay कर रहे हैं किसको? Seller को. That all should be added. Car parking, yes, amenities, corpus fund, सब को add करना है. पूरे पे TDS लगेगा, ध्यान से. Yes. Will we go? Yes, sir. Next section 194. ये ले लेते हैं. क्या बोलते हैं? 194 ये series है. एक section बच गया बीच में. 194 IC ले लेते हैं. Do you agree? Yes sir. Yes sir. देखो 194 IC में कल का example if you remember, when a asset is transferred under joint development agreement, being land or building or both. Yes sir. मतलब आपके पास land है, सामने वाले के पास development करने की capacity है,
then he will give you some initial consideration na? Yes sir. Mere example mein 10 lakhs plus 5 flats. Yes sir. Then fir ab initial consideration kitna 10 lakhs. 10 lakhs pe TDS lagega. Sir wo 5 flat pe TDS nahi lagega? Nahi lagega bhai, because uski stamp duty value kab pata chalegi? At the time of completion. Yes sir. Hello. Yes sir. Therefore only 10 lakhs will attract TDS. Kitna TDS lagega? At the rate of 10%. TDS kab deduct karna hai? Same, at the time of payment, at the time of credit, which was earlier. Yes sir. Jaun? Yes sir. Yes sir. Chalo. Give chi, same khol diya na. Give the heading, section number 194 J. Na, J ne, IEC. Yes. Yeah. Section number 194 IC. Payment under joint development agreement. Joint development agreement. Abhi dhyan se, don't forget that what you have learned in section 50, section 45 5A. IA. Section 45 5A to individual HF ke liye applicable hai. Yes sir. ये सेक्शन सबके लिए एप्लीकेबल है, ध्यान से। अरे सेक्शन 45 5A इज अ टाइमिंग रिलैक्सेशन। टाइमिंग का एक्सेप्शन, यस सर। हां, तो वो टाइमिंग रिलैक्सेशन इंडिविजुअल एचएफ को ही दिया है। डज नॉट मीन द सेक्शन इज एप्लीकेबल ओनली फॉर इंडिविजुअल एचएफ बीइंग रिसिपिएंट, ऐसा कुछ नहीं है। यस सर। यस। बच्चे क्या करते, कोरिलेट कर देते, हां वहां पे जो बोले यहां पे वही है, वैसा कुछ भी नहीं है, इंडिपेंडेंट है सेक्शन। फर्स्ट हु इज द पेयर? पेयर any person, pair kone bolte, any person, any person, who is the payee? Payee should be resident person. Person. Point number 3. Yes. TDS on what? payment for नहीं बोलेगा ना, under बोलेंगे, payment under joint development agreement, payment under joint development agreement, bracket low, money payment only. Yes. मेरे भाई सर money payment cover होगा, 10 लाख रुपए ले लो plus 5 flat ले लो, 5 flat पे no TDS. Yes sir. Okay. Rate of TDS kitna hai sir? Aapka rate of TDS 10%. 10% is the rate of TDS. Next, timing of deduction of TDS same hai, at the time of payment or at the time of credit, whichever is earlier. Whenever you create a liability in the books of accounts or whenever you make the payment, whichever is earlier. Yes sir. Yes sir. At the time of payment, at the time of credit. Note. Only payment or consideration. एक मिनट होगा, चार्जिंग खत्म हो गया लगता है ना? Only payment or consideration in money. Only payment or consideration in money. Will attract what? Will attract TDS. ठीक है मेरे भाई? Yes sir. Only payment or consideration money will attract TDS. That's it. Done? Yes sir. जाओ, और क्या-क्या बच गया अपने पास बोलो, इसी में है ना? 194 M N O E. अब last के चार section बच गए, if I'm not wrong, है ना? Yes sir. Yes sir. देखो L हो गया, I हो गया, I C हो गया. एम एन ओ ई, पहले ई ले लेते हैं. ई सेक्शन, वेरी इजी सेक्शन. गिव द नेक्स्ट हेडिंग 194 ई, वेरी इजी सेक्शन. कॉपी करके आता हूं, 1 मिनट. Yeah, give the heading, section number 194E. Logically speaking, non-resident taxation is not there in your syllabus. तो नहीं पूछना चाहिए section. और एक अटेम्प्ट में पूछ लिया, क्यों पूछा नहीं पता.
TDS under section 194E, that is payment to non-resident sports person. Payment to non-resident sports person or entertainer, whatever you say. Start karo. Yes, sir. Pair. Pair may be any person. Payee, कौन रहना है ध्यान से payee should be non-resident. याद है? Yes, sir. तीन sports person, entertainer और sports association. ध्यान से सेक्शन अभी तक तो हम लोग जहां पे पढ़े मोस्टली हम लोग रेसिडेंट ही पढ़े पर ये सेक्शन नॉन रेसिडेंट के लिए एप्लीकेबल है. यस सर. तो लिटरली पेमेंट इंडिया से बाहर जा रहा है भाई सिंपल सी भाषा में. यस सर. टीडीएस ऑन व्हाट? टीडीएस इज ऑन पेमेंट्स फॉर परफॉर्मेंस इन इंडिया. डू यू अग्री? Yes, by sports person or entertainer. Association भी covered है पर association आगे perform कुछ नहीं करती वहां पे. They simply allow their players to come to India. Yes. What is the rate of TDS? 20% per second. Yeah, very good. The rate of TDS, something is different here. 20% plus surcharge, if any, plus 4% cess. Surcharge lagega 20% pay. Pure pe milake 4% cess. Dhyan se. Yes, sir. Unless and until the payment is not exceeding 50 lakhs, you don't charge surcharge. Agar individual hai to. Yes, sir. Next, timing of deduction of TDS. At the time of payment or at the time of credit, whichever is earlier. At the time of payment or the time of credit, whichever is earlier. John? Yes, sir. Note. Even payments to sports person towards even payment to sports person towards क्या जी? थोड़ा ऊपर सर, fourth point है जी. ठीक है. हाँ आराम से लिखो, no issues. Wait करता हूँ 2 मिनट फिर. हो गया सर. Okay. Even payment to sports person towards what? Towards articles. In newspapers or magazines is covered. ये लोग अभी obviously इंडिया हार के इंडिया जीत के कोई भी क्रिकेट मैच में जो भी होते हैं लोग लिखते हैं ना भाई आर्टिकल्स उस पेपर. Yes. इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया. Yes, sir. Even that is also covered. Point number two. Even payment for advertisement is covered. मतलब कभी कभी ये लोग इनका अपना ब्रांड प्रमोट करते ना तो प्रमोट ब्रांड दे एंटर कॉन्ट्रैक्ट विद स्पोर्ट्स पर्सन एंटरटेनर्स. इंडिया में कितने ब्रांड नहीं है जो इंडियन प्लेयर्स को लेके प्रमोट कर रहे हैं लोग. उसमें कोको कोला तो नंबर वन में ही है बिकॉज क्रिकेट है जान इंडिया की. Yes. आप देख लो मोस्टली वो क्रिकेट के थ्रू ही लिंक करके बनाते हैं पूरे एडवर्टाइजमेंट कोको कोला. Yes, government says the sports person also gets a lot of payment because of advertisement. That is also covered. But dhyan se that sports person or entertainer should be a non-resident. Ha, dhyan se. Then only is covered. यही है main point तो. जाऊँ आगे? Yes sir. अपने देख हो गया हिमंत? Yes sir. अपने metal में कहाँ है देखो एक बार cover किया नहीं किया मैं?
नहीं कवर किया क्या? किया ना ये रहा। यस सर। बीबीए। या वो 115 बीबीए बोलते हैं सीएफएम का सेक्शन है। 115 बीबीए डिस्कस विद द रेट्स ऑफ टैक्स फॉर दिस टाइप्स ऑफ इनकम और वहां पे रेट ऑफ टैक्स 20% है तो वही टीडीएस रेट बना लिया हम लोग। मतलब इनडायरेक्टली वो जितना टैक्स भरना है उतने का टीडीएस डिडक्ट कर लेते हैं। इनडायरेक्टली दे विल गेट इनकम एज इफ इट्स एन एग्जम्प्ट फ्रॉम टैक्स एज इफ। ठीक है, किस किस को पेमेंट हो रहा है? स्पोर्ट्स पर्सन, स्पोर्ट्स पर्सन हु इज पार्टिसिपेटिंग इन इंडिया इन एनी गेम और स्पोर्ट्स और एडवर्टाइजमेंट और कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ एनी आर्टिकल्स रिलेटिंग टू एनी गेम और स्पोर्ट्स इन इंडिया। बोलो ना भाई। यस सर। मेन पॉइंट देखे तो आर्टिकल है, एडवर्टाइजमेंट है, पार्टिसिपेशन इन इंडिया। बोलो ना सर। यस सर। और यू मेकिंग पेमेंट टू नॉन रेसिडेंट एंटरटेनर और यू मेकिंग पेमेंट टू स्पोर्ट्स एसोसिएशन। ठीक है, व्हेन यू आर सपोज टू डिडक्ट टीडीएस एट द टाइम ऑफ पेमेंट ऑफ रेट व्हिच इज अर्लियर टीडीएस से 20% प्लस सरचार्ज भी रहेगा। डू यू एग्री? यस सर। यस सर। प्लस सेस। सेक्शन विल अप्लाई ओनली व्हेन पेमेंट इज मेड टू नॉन रेसिडेंट। यस सर। ठीक है, जाऊं आगे। यस सर। वो अपने तीन सेक्शन बचे, एम एन ओ। तीनों भी सुपर डुपर इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, याद रखना। पूरा चैप्टर एक साइड, ये तीन सेक्शन एक साइड, इतना वेटेज है एग्जाम में इस तीनों का। सी वेरी रेयरली गवर्नमेंट इज ब्रिंगिंग न्यू सेक्शंस फॉर टीडीएस। मतलब जहां जहां पे उनको लग रहा इकोनॉमी, मतलब पीपल आर मेकिंग लॉट ऑफ मनी थ्रू दैट एक्टिविटी बट वी आर नॉट गेटिंग टैक्स और वी आर नॉट एबल टू ट्रेस द रेवेन्यू, देन दे ब्रिंग दिस सेक्शंस। यस सर। यस सर। वन ऑफ द सेक्शन इज 194M। एम है, एन है और ओ है। एम क्या है? पेमेंट मेड बाय इंडिविजुअल रिचो हुज बुक्स आर अकाउंट्स आर नॉट सब्जेक्ट टू ऑडिट। यस सर। तो बोलते हाईजैक का रिलैक्सेशन, HIJAC। यस सर। यस सर। आई के लिए दे ब्रॉट अ सब्स्टिट्यूट सेक्शन कॉल्ड आईबी। आईबी। यस सर। ए में तो अमेंडमेंट आ गया अभी, ए में। यस सर। HIJAC। A के लिए दे ब्रॉट सब्स्टिट्यूट सेक्शन कॉल्ड आईबी। आईबी। यस सर। ए में आल्सो दे ब्रॉट अमेंडमेंट नाउ एम। यस सर। तो बचेगा HJC। इसलिए तीनों को कवर किया। देखो यहां पे HJC सर मेरा। यस सर। ठीक है सर, व्हाट इज द पॉइंट? पॉइंट वेरी सिंपल है सर। सी स्टोरी से बता रहा हूं। इन अ केस इफ यू आर एन इंडिविजुअल रिच ऑफ हुज लास्ट ईयर बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर नॉट सब्जेक्ट टू ऑडिट in the current year when you are making payment under section 194 HIJAC, you are not supposed to deduct TDS. yes sir. jab hum log student the tab se wo point pad rahe kab ek zamane se ye point then government ko laga are yaar chote chote log hain par rent to acha khasa bhar rahe hain, they brought a section called 194IB. in 194A they simply start saying that irrespective of audit, if your turnover exceeds 100 lakhs or 50 lakhs then also you are supposed to deduct TDS. मतलब इनडायरेक्टली ए इज नो मेड एप्लीकेबल बिकॉज ऑफ अमेंडमेंट। तो अभी कौन से सेक्शन में इंडिविजुअल एचएफ कवर करना है? HJC में। यस सर। यस सर। तो अभी गवर्नमेंट HJC को मिला के कॉमन सेक्शन लेके आ गई विद द नेम कॉल्ड एम। एम। एच जे और सी, ये तीनों सेक्शन को मिला के एक सेक्शन लेके आ गई एम। यस सर। फॉर होम नाउ इंडिविजुअल्स और HUF whose last year books of accounts are not subject to audit, but they are making payment exceeding 50 lakhs to a payee. बहुत rare है sir, जिनका books audit नहीं हो रहा और पर वो 50 लाख से ज़्यादा payment कर रहे किसी को, maybe under H or J or C or put together. But don't forget, payer pay का concept फिर से रहेगा यहाँ पे. Sir, yes, individual जिनकी books ही audit नहीं हो रही. Why he will make so much payment under H, J or C put together exceeding 50 lakhs? Very rare. Yes sir. So, sir, हो ही नहीं सकता क्या? हो सकता है? Imagine मेरे books of accounts audit नहीं हो रहे. Hello. Yes sir. Yes sir. मेरे last 15 साल से institute से अच्छी खासी income कमाई मैंने. मैं हेमंत को एक contract दे रहा हूँ to construct my building. Yes sir. और उसने कितना charge किया बताए? 4 crore रुपए charge किया उसके लिए. मतलब आपको डाउट होगा सर इतना पैसा आया कहाँ से? 15 साल की इनकम है, डोंट वरी, एवरीथिंग इज वाइट। एवरी ईयर माय बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर नॉट सब्जेक्ट टू ऑडिट।
हाँ पर सेविंग्स तो अच्छी खासी सेविंग्स है मेरे पास, तो आई एम एंगेजिंग मिस्टर हेमंत व्यास एज माई कॉन्ट्रैक्टर टू डेवलप अ प्रॉपर्टी. कितना पेमेंट कर दिया पता है? 4 करोड़ का पेमेंट कर दिया. इज वन ऑफ द रेप्यूटेड बिल्डर्स इन इंडिया फॉर कंस्ट्रक्शन. तो मेरे को लगा एंगेज कर लेते हैं, अच्छा खासा बिल्डिंग बना के दिया गवर्नमेंट से. अब हो तो छोटे और बड़ा बड़ा पेमेंट कर रहे. हेलो यस सर. मतलब कैसे होता होगा, हाउ दिस इज पॉसिबल? ओनली बिकॉज ऑफ एक्यूमुलेशन. नहीं तो एक साल में कमा के उतना पेमेंट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल. यस सर. हां तो स्टार्ट करूं, एक बार फील आया सेक्शन का? यस सर. और अंडरस्टैंडिंग आई व्हाई सेक्शन हैज बीन ब्रॉट? वन साइड स्टार्टेड गिविंग रिलैक्सेशन, हाईजैक नहीं एप्लीकेबल होगा. सेकंड साइड उनको लगा अरे यार इनको भी पकड़ लेंगे. पर प्रॉब्लम क्या है, दे वांट टू ओनली कैच हाई नेट वर्थ पेइंग पीपल. टर्नओवर नहीं है, ऑडिट नहीं है, पर पेमेंट तो दबा दबा के कर रहे हैं. उनको पकड़ना है गवर्नमेंट को. हमें क्लियर? चल भी. यस सर. या अब मत लिखो प्लीज, मत लिखो, मैं लिखाऊंगा. पेयर कौन है? देखो पेयर इज एन इंडिविजुअल और रिची ऑफ अदर देन दोस हु आर रिक्वायर्ड टू डिडक्ट टीडीएस एज पर द प्रोविजंस ऑफ 194 C, H and J. मतलब जो CHJ में कवर्ड है वो यहां पे कवर्ड नहीं होंगे. वहां पे कौन नहीं कवर्ड है? दोस पीपल और बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर नॉट सब्जेक्ट टू ऑडिट. ऑडिट. यस सर. क्लियर? हु इज रिसिपिएंट? एनी पर्सन. हेलो. यस सर. एनी पर्सन बीइंग रेसिडेंट पर्सन. रूटीन है. क्या क्या पेमेंट पे टीडीएस लगेगा यहाँ पे ऑब्जर्व करो तो. वर्क कॉन्ट्रैक्ट 194 C. यस सर. कमीशन 194 H. यस सर. एंड प्रोफेशनल सर्विसेज. अब ध्यान से देखो 194 J में एक्चुअली 5 सर्विसेज आर देयर. यस सर. बट व्हाट दे आर कवर्ड इज ओनली वन सर्विस कॉल्ड प्रोफेशनल सर्विस. यस सर. आई एम क्लियर? यस सर. ओके इफ यू डोंट माइंड एक पॉइंट बोलना भूल गया मैं. 194 J में सर, इन 194 J इफ यू आर मेकिंग पेमेंट टू अ प्रोफेशनल for performance of personal activities, will it attract TDS? Sir, example bolo. Mere ghar mein dispute hai. Example yaar, koi dispute, property ka dispute hai, kuch to dispute hai. I am engaging a lawyer and I have paid to him 5 lakh rupees lawyer fees. Our divorce ka matter hai, property dispute hai, neighbor se dispute hai, association se dispute hai, par pura personal matter hi hai mera. But I'm engaging a lawyer. I've paid him 5 lakh rupees to fight the case in the court. Yes, sir. Will this attract TDS? No, sir. Yes, पर sir. Advocate के लिए तो personal income है ना? Sorry, business income है ना? पर अपने लिए personal expense है. तो क्या हो? उसके लिए तो income है ना? Advocate के लिए तो income है ना? ठीक है तेरे को नहीं समझ रहा. Doctor, COVID. Example मेरे घर में किसी को COVID हो गया. Example यार. तो कहीं पे hospital में join करा 20 लाख रुपए का bill आ गया. हॉस्पिटल को भर दिया 20 लाख रुपए. डोंट वरी, पर्सन हैज बीन रिकवर्ड एंड वी ब्रॉट हिम बैक. शुड आई डिडक्ट टीडीएस? नो सर. ये कह रहे हैं एक के लिए हां बोलते, एक के लिए ना बोलता. सर आप मतलब अंडर इनकम टैक्स एक्ट आप आ भी नहीं सकते ना वैसे. कैसे नहीं आ सकते है? मींस आपके इनकम टैक्स के मतलब बेसिक एग्जेम्पशन में नहीं. मैं लास्ट ईयर बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर सब्जेक्ट टू ऑडिट. सर इंडिविजुअल मतलब पर्सनल के लिए है ना सर? लिखना चाहिए तो हम लोग भूल गए, लिख के आ जाएंगे एक बार को, फिर से भूल जाएंगे हम लोग. शैल वी? यस सर. ये पूछ लेता रहा एग्जाम में, अपने को भरोसा नहीं. यहाँ पे है देखो 194 J. Point 5, 6. Note की तरह लिख लेंगे इसको. Note. जाऊं? Yes sir. Yes sir. In case if payment is made by individual or HUF, जिनके books of accounts audit हो रहे हैं भाई. Hello. If payment yes. is made by individual or HUF. For professional services for personal use, down a row, there will be no TDS. Okay? For example, bolta hu. Example. पेमेंट टू डॉक्टर.
और एडवोकेट्स। आप व्हीकल चला रहे, जाके किसी को ठोक दिए, वो बेचारा हैंडीकैप हो गया, केस तो डालेगा ना आपके ऊपर। यस सर। तो उसको फाइट तो करना पड़ेगा आपको, बिकॉज ही विल क्लेम कॉम्पेंसेशन इन क्रोर्स बट वी वॉन्ट टू पे कॉम्पेंसेशन इन लैक्स। करेक्ट ना भाई? तो कोर्ट हैज टू डिसाइड ना, वो डिस्प्यूट आ गया तो कोर्ट को डिसाइड करना, पर ये सब पर्सनल मैटर्स है ना। तो अब जितना भी पेमेंट करो एडवोकेट को, जज को नहीं, एडवोकेट को, देयर विल बी नो टीडीएस। यस सर। चलेंगे। यस सर। आई एम बैक टू स्क्वायर वन अगेन। क्या पढ़ रहे थे हम लोग? 194M पढ़ रहे थे। 194M। H I J A C में I N A को छोड़ दो, H J C इसमें कवर्ड है। H मतलब कमीशन एंड ब्रोकरेज, C मतलब पेमेंट टू कॉन्ट्रैक्टर और सब कॉन्ट्रैक्टर, J में पांच है, पर यहाँ पे एक ही कवर किया, प्रोफेशनल प्रोफेशनल सर्विस। सो इन अ केस इफ एन इंडिविजुअल रिच हुज लास्ट ईयर बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर नॉट सब्जेक्ट टू ऑडिट बट दे आर मेकिंग पेमेंट ऑफ 50 लाख और मोर ड्यूरिंग द करंट ईयर टू अ रेसिडेंट पर्सन, दे आर सपोज टू डिडक्ट टीडीएस इन दिस सेक्शन एट द रेट ऑफ 5%। उनको टीडीएस डिडक्ट करना पड़ेगा एट द रेट ऑफ 5%। मतलब व्हेन आई एम मेकिंग पेमेंट टू हेमंत फॉर कंस्ट्रक्टिंग अ बिल्डिंग फॉर मी व्हिच इज नथिंग बट अ वर्क कॉन्ट्रैक्ट, 4 crores into 5% will be TDS rate. Yes sir. Yes sir. Hemant भी सोचेगा, इससे अच्छा तो 194C था, at least 1% ही TDS लग रहा था। यहाँ पे problem है, वहाँ का rate 1 है, यहाँ पे सीधा 5%, 5 गुना TDS लग रहा। वही 194J में 10 है, पर यहाँ पे 5 ही लग रहा। तो ठीक है, mix and match, यहाँ पे भी 3 rate देने चाहिए थे। Contract रहेगा तो 1% लो, professional fee रहेगा तो 10% लो, कमीशन एंड ब्रोकरेज रहेगा तो 5 दो। 5 एक गोने तीनों को मिला के मे बी एवरेज कर दिया, बोला ले लो 5 ले लो। एलवी? यस सर। चलो, आई होप सी सेक्शन को समझने का तरीका समझो प्लीज। व्हाई सेक्शन? बिकॉज ऑफ हाईजैक रिलैक्सेशन। शैल वी? यस सर। या टीडीएस अंडर सेक्शन 194M, that is payment by individuals or HUF. Payment by individuals or HUF. I am ready. Payment by individuals or HUF. Payer. Payer may be any person. No? Why any person? Wrong. Payer may be individual or HUF whose books of accounts are क्या जी? Whose books of accounts are not subject to audit? क्या हुआ भाई? आदर आपको ही पूछे। हाँ सर, कुछ नहीं, सब आंसर ही बोल रहे थे सर। Okay, payer should be individual or HUF whose last year books ना? Yes sir. Individual HUF whose last year books of accounts are not subject to audit. Yes, sir. Pay should be resident person. Definitely. Individual nahi, Hemant? Sorry. Person. Yes, sir. Resident person. TDS on what? TDS yahan pe teen cheezon pe hai, if I'm not wrong. Ek, do, teen. A. H-I-J-A. H matlab? Commission and brokerage. Commission and brokerage. Second is work contract. And C, fee for professional services. Where the aggregate payment, do you agree? Yes, sir. Yes, sir. Is greater than or equal to 50 lakhs. Appa, ek bande ko 50 lakhs se zyada payment dena is like too much, bhai. 50 लाख इज लाइक टू मच, बोलो ना भाई। यस सर। बाह, बिटकॉइन का मार्केट कैपिटलाइजेशन दीवानी हो गए ये लोग सर। 53.51 trillion। हां सर। बाप बाप बाप, चल रहा है क्रिप्टो डाउन वे तब से तो हॉट चल रहा है। करेक्ट। चलो गुड। आपका भी था क्या? मेरा सी, मेरे को जब बिटकॉइन का नॉलेज लगा, बिटकॉइन वाज 6 रुपीस।
जब वो एक बिटकॉइन पर आई डोंट नो हाउ टू परचेस, मैं 1000 बिटकॉइन परचेस करने की कोशिश किया पर आई डोंट नो हाउ टू परचेस. सर बिलियनर हो गए थे. हां बिलियनर हो गए थे आप. 1000 इनटू अभी 60 लाख तक गया हो. 1000 इनटू हां मतलब मेरे को नहीं पता कैसे लेना है. और आईसीए की वीडियोस भी थे उसके ऊपर. देयर वर स्पीकर हु वर एक्सप्लेनिंग व्हाट इज क्रिप्टो करेंसी 2009 में. तो मैं इंस्पायर होकर मैं सोचा हां खरीद लूंगा पर कैसे खरीदना नहीं आया मेरे को, छोड़ दिया. अरे शैल वी गो? यस चलो. आई थिंक आई एम ओ स्वाति बिल्डिंग अब आपका ही होता था अभी. करेक्ट. वो उसके बाजू के पूरे हैं. नहीं मैं इंडिया में नहीं रहता था ना, बिकॉज़ इंडिया में तो बिटकॉइन एक्सचेंज नहीं कर सकते, बाहर जाना पड़ता मेरे को. हाँ नहीं कर सकते ना. नहीं कर सकते ना. बैंक्स आर नॉट पेइंग अमाउंट फॉर इट. अब की पब्लिक कितनी पागल है सर. एक मिनट रुको. यस राइट. व्हाट इज द रेट ऑफ टीडीएस इन दिस सेक्शन 194 में? रेट ऑफ टीडीएस कितना है? एट द रेट ऑफ 5% 5% पे आप टीडीएस रिकॉर्ड करो. यस सर. TDS 5% से डिडक्ट करो. प्रॉब्लम क्या है? इवन कमीशन एंड ब्रोकरेज वर्क कॉन्ट्रैक्ट भी 5% से हो जाएगा. टाइमिंग ऑफ डिडक्शन ऑफ TDS एट द टाइम ऑफ पेमेंट और एट द टाइम ऑफ क्रेडिट विच एवर इज अर्लियर. नोट. शैल वी मूव? यस सर. यस सर. सेक्शन 194M हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड by Finance Act 2019. Section 194M has been introduced by Finance Act 2019 so that those individuals or HUF whose books of accounts are not subject to audit, last one, not subject to audit but correct, but making high payments. Do you agree? Yes sir. High payments should deduct TDS, but making high payments should deduct TDS. Wo high payment ki limit kitni lagayi? That is greater than equal to 50 lakhs. मेरे हिसाब से आने वाले दिनों में ये 5 लाख 10 लाख हो जाएगा. हाँ. ये तो 50 लाख बहुत ज़्यादा है. अच्छा. मतलब जितने मेरे क्लाइंट्स हैं इंडिविजुअल एचयूएफ, बहुत सारे लोग ऑडिटेबल नहीं हैं. पर हार्डली दे आर कटिंग कवर्ड बाय 194M, because hardly they make payment 50 lakhs to a person. 50 लाख का ट्रांजेक्शन करना रेयर है. अगर वो लोग 50 लाख का ट्रांजेक्शन कर रहे ना, जनरली वो एसेट बाइंग करते हो. जनरली मैं देखा आज तक लैंड एंड बिल्डिंग खरीदते वो लोग, पर लैंड एंड बिल्डिंग खरीदना इसमें कवर्ड ही नहीं है. चलो आप कमीशन ब्रोकरेज का 50 लाख ब्रोकरेज दोगे किसी को? नहीं सर. मैं भी प्रोफेशनल सर्विस 50 लाख भी बहुत रेयर है सर. पर यहाँ पे ध्यान से, यहाँ पे कोई रिलैक्सेशन नहीं है. हियर फी फॉर प्रोफेशनल सर्विसेज कैन बी फॉर पर्सनल यूज ऑल्सो. Yes, sir. Yes, sir. यहाँ पे रिलैक्सेशन गवर्नमेंट लिखना भूल गई. नहीं लिखी नहीं पता. अगर एक इंडिविजुअल जिसका बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिट नहीं हो रहा है, उनके फैमिली में कोविड का केस आया, हॉस्पिटल का बिल 80 लाख रुपीज आया, बंदे ने भर दिया, फिर भी इंश्योरेंस नहीं था, जो भी था 80 लाख भर दिया, तो दे आर सपोज टू डिडक्ट टीडीएस नाउ. एम आई क्लियर? यस सर. यस सर. ये भाई. यस सर. बाजू में और कोई भी है क्या? नहीं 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 आके गए सर. हां ओके ग्रेट. शैल वी रीड? यस सर. Yes, work का definition तो same है. Yes. Hello. Work का definition same है. Yes, sir. No. TDS should be deposited with PAN. मतलब इस individual जिसका books audit नहीं और उनको separate TAN number की जरूरत नहीं है. आपको बहुत बार बोला मैं. Yes, sir. They can deposit this money using their PAN. Oh, sorry. They can deposit this money using their PAN. है ना? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. अब देखो. 194M shall apply in two cases. First, when payment is made to contractor or professional for personal use. Yes, sir. Yes, sir. अरे लगेगा बोल रहा हूँ मैं. Yes, sir. When payment is made by individual HUF whose books of accounts are not subject to audit under Section 45A. And made payment. First point का importance समझ में आ रहा है आपको?
मैं बता दूं आपको, फर्स्ट पॉइंट इम्पोर्टेंस समझ में नहीं आया, ये मुकेश अंबानी है. इमेजिन इज बुक्स ऑफ अकाउंट्स विल बी सब्जेक्ट टू ऑडिट इफ ही इज डूइंग बिजनेस. यस सर. रिलायंस अल्लाह कंपनी, एग्जांपल बोल रहा हूं भाई, हाई नेटवर्थ एसएससीज, ऐसे इंडिविजुअल जो हाई नेटवर्थ रखते हैं, करोड़ों में है उनका बिजनेस का टर्नओवर, पर वो लोग 194 व्हाट यू कॉल्ड जे में टीडीएस नहीं रोकते. बिकॉज वहां पे गवर्नमेंट ने क्या किया, व्हेन एवर यू आर मेकिंग पेमेंट टू प्रोफेशनल फॉर पर्सनल यूज देयर इज नो टीडीएस. यस सर. यस सर. तो वो लोग वहां पे टीडीएस नहीं रोक रहे, तो गवर्नमेंट यहां से पकड़ ले रही उन लोगों को. मतलब उनके बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑडिटेबल है बट दे आर नॉट एबल टू डिडक्ट टीडीएस. व्हाई? बिकॉज़ इट्स अ पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट. तो वो बोलते हैं वो सब मेरे को पता नहीं. वहां पे अगर आप नहीं डिडक्ट कर रहे तो यहाँ पे तो डिडक्ट करना है आपको. यस सर. यस सर. वो है, इसलिए मैं लिखा है देखो यहाँ पे, प्लीज व्हेन पेमेंट इज मेड टू कॉन्ट्रैक्टर और फॉर प्रोफेशनल फॉर पर्सनल यूज. मतलब इवन इफ योर बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर सब्जेक्ट टू ऑडिट, यू आर नॉट डिडक्टिंग टीडीएस देयर, सो यू आर सपोज्ड टू डिडक्ट हियर. यस सर. तो बोलते हैं यहाँ पे क्या बोला है, देखो अगर आप पेयर की डेफिनेशन देखो, द पेयर इज एनी पर्सन बीइंग इंडिविजुअल एच ऑफ अदर देन दोस हु आर रिक्वायर्ड टू डिडक्ट. रिक्वायर्ड टू डिडक्ट मतलब अगर आप वहां पे कवर्ड हो और डिडक्ट कर रहे हो तो आप यहाँ पे नहीं होगे. यस सर. वहां पे कौन कौन नहीं कवर्ड है, लॉजिकली वहां पे कौन कवर नहीं है, दोस इंडिविजुअल्स हुज बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर नॉट सब्जेक्ट टू ऑडिट, तो उनको तो लेके आ गए वहां पे. yes, और कोई कवर नहीं है, ऑडिट हो रहा है पर पर्सनल ट्रांजैक्शन है और टीडीएस नहीं डिडक्ट कर रहे, उनको भी लेके आ गई गवर्नमेंट यहां पे बिकॉज़ ऑफ दिस क्राइटेरिया. यस सर. यस सर. तो दिस इज अ स्पेशल पॉइंट. ये जो पॉइंट आप पढ़ रहे हैं वो स्पेशल पॉइंट है. आई होप यू आर गेटिंग इट. यस सर. तो वो भी लिखना पड़ेगा नोट्स में अपने को. नोट नोट इन केस ऑफ इन केस नहीं इन मत बोलो इवन इन केस बोलेंगे ठीक है ना. इवन इफ पेमेंट्स आर फॉर पर्सनल, इवन इफ पेमेंट्स आर फॉर पर्सनल यूज देन टीडीएस वुड बी डिडक्टेड. TDS will be deducted under section 194M. Bolo. Yes, sir. TDS will be deducted. Even matlab, iske alawa bhi additional ye bhi hai bolke point. Dhyan se. Yes, sir. Clear hai? Yes, sir. Usse acha to rehta, wahan pe jaake amendment leke aate ki bhai personal contracts bhi covered hai us section mein. वहां पे एक्सेप्शन लिखे फिर यहाँ पे फंसा के उन लोगों को वेस्ट है. ठीक है चलो, मेन पॉइंट तो मेरा हो गया भाई, कन्वे जो करना था मैंने कर दिया. हमें क्लियर? यस सर. पेमेंट इन अ ईयर शुड एक्सीड हाउ मच सर? 50 लाख रुपीस. 50 लाख रुपीस. 50 लाख क्रॉस होने से ही टीडीएस है और पूरे पे टीडीएस है फिर से. yes, पर इमोबल प्रॉपर्टी के केस में रिमेंबर 194 के केस में 50 लाख और मोर है वहां पे. मोर. यस सर. 50 लाख उससे ज्यादा यहां पे, मोर देन 50 लाख. यस सर. चलेंगे नेक्स्ट सेक्शन. यस सर. यस सर. या नेक्स्ट सेक्शन वेरी इंपॉर्टेंट, 194N एंड 194O दोनों भी सुपर डुपर इंपॉर्टेंट है. सी 194N सुनना है प्लीज. यस सर. 194N सेक्शन वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय फाइनेंस एक्ट 2019 इटसेल्फ. यस सर. फुल्ली सब्स्टिट्यूटेड बाय फाइनेंस एक्ट 2020. पूरे सेक्शन को सब्स्टिट्यूट किया, मतलब लिटरली पुराने सेक्शन को निकाल के लिटरली नया सेक्शन लेके आए वो लोग. अभी नया सेक्शन इज ऑलमोस्ट इन लाइन विद ओल्ड सेक्शन प्लस सम अमेंडमेंट्स दे ब्रॉट. यस. प्रिंसिपल ये पॉइंट क्या है मैं बताता हूँ भाई. प्रिंसिपल ये पॉइंट क्या है, इफ यू विथड्रॉ कैश फ्रॉम योर बैंक अकाउंट एंड इफ द टोटल अमाउंट विथड्रॉन ड्यूरिंग द ईयर एक्सीड्स 1 crore, 1 crore, पूरे अमाउंट पे टीडीएस काटेंगे. ध्यान से मैं फिर से बोल रहा हूँ, पूरे अमाउंट पे. अगर आप पहले का सेक्शन पढ़े, इन एक्सेस ऑफ 1 crore एक्सेस पे काटते थे. मतलब इफ यू विड्रॉ 1.2 crore, हाउ मच इज एक्सेस? 0.2 crores, उसके ऊपर टीडीएस कटता था.
पूरे साल में अगर 1 crore से ज्यादा विड्रॉ करते हो एक्स्ट्रा 1 crore द बैंकर इज सपोज टू डिडक्ट टीडीएस। यस सर। अभी ऐसा नहीं है, एक बार 1 crore क्रॉस हो गया पूरे पे टीडीएस लग जाएगा, ध्यान से। यस सर। प्रॉब्लम अगर आप सोच के देखो, विड्रॉइंग माई ओन मनी फ्रॉम माई ओन बैंक अकाउंट इट्स नॉट इवन एन इनकम। यस सर। अभी हेमंत से मुझे 5 crore रुपए आया, लोन में लिया मैं, प्रॉपरली चेक से लोन लिया मैं, उनके पापा ने मुझे 5 crore लोन दिया, मैं वो पैसा जाके मेरे बैंक अकाउंट से निकाल लूंगा ना, ये लोग टीडीएस लगा देते। मेरे को लगता भाई लोन लेना भी इनकम है क्या, अगर मुझे वो से मेरे को मतलब नहीं। वी अंडरस्टैंड दैट यूर मनी इन योर अकाउंट इज नॉट इनकम, बट वी वॉन्ट टू अंडरस्टैंड हु इज विदड्रॉइंग एंड वाई यू विल यूज इट एंड वेयर यू विल यूज इट। तो ये रिपोर्ट तो आप बैंकर से भी पूछ सकते ना भाई। Yes, कि कौन कौन इस साल 1 crore से ज्यादा पैसा विड्रॉ किया, हो जाता था पर गवर्नमेंट को पैसे का लालच, प्लीज डोंट माइंड। तो टीडीएस डिडक्ट करवाते हैं बैंकर से, लॉजिकली देखे तो इनकम ही नहीं है बट स्टिल देयर आस्किंग टू डिडक्ट टीडीएस। यस सर। सोचो यार, अपने अकाउंट से हम लोग अपना पैसा निकाल रहे थे, लोग टीडीएस डिडक्ट कर रहे। इमेजिन इफ दैट एंटायर अमाउंट इज अगेन एक्सप्लेनेबल, वो पूरा डिडक्टेबल एक्सपेंडिचर है समझो, ये पूरा अमाउंट रिफंड आ जाएगा मेरे को। तो पहले डिडक्ट करना क्यों, वो गवर्नमेंट को जाना क्यों, फिर मैं उसको विड्रॉ करना, फिर मेरे को टीडीएस का रिफंड क्लेम डालना, वो रिफंड आएगा नहीं, फिर से फॉलोअप करना, उसके लिए फिर से ई असेसमेंट होगा, सो हेडेक है पूरा। तो सम पीपल हैव चैलेंज्ड दिस ट्रांजैक्शन, आई डोंट नो, मेरे को जजमेंट्स पढ़ना है सीरियसली, आई कैन नॉट गिव यू फॉल्स आंसर, बिकॉज टीडीएस शुड बी ऑन इनकम, इफ समथिंग इज नॉट इवन एन इनकम व्हाई यू आर डिडक्टिंग टीडीएस। मतलब 2020 में ओल्ड सेक्शन भी है, सब्स्टिट्यूटेड सेक्शन भी है। शुरू के 3 महीने ओल्ड सेक्शन, बाकी के 9 महीने सब्स्टिट्यूटेड सेक्शन। अरे बोलना भाई। यस सर। हाँ, तो मैंने क्या किया, सिर्फ नया सेक्शन आपको प्रोड्यूस कर दिया है कंफ्यूजन अवॉइड करने के लिए। यस सर। पुराना सेक्शन को छोड़ देना, पुराना सेक्शन में एक ही था भाई, एक्सेस ऑफ 1 crore एक्सेस टू बिकम टैक्सेबल। यस सर। आपके मीटर में पूरा पुराना सेक्शन है, देख लो। अच्छा। हेलो। यस सर। आपके मीटर में पूरा पुराना सेक्शन है, नए मीटर में पुराना सेक्शन निकाल के आई ब्रॉट द न्यू सर, न्यू अपडेटेड सेक्शन। यस सर। शैल वी स्टार्ट? यस सर। Yes, sir. Yeah. See, who is the payer? यहाँ पे कौन कौन पेमेंट कर रहा है यहाँ पे? एक कोऑपरेटिव बैंक और अ बैंकिंग कंपनी और अ पोस्ट ऑफिस। हेलो। यस सर। कोऑपरेटिव बैंक और बैंकिंग कंपनी और पोस्ट ऑफिस। पोस्ट ऑफिस। रिसीपिएंट कौन है? टू एनी पर्सन हियरिंग रिफर टू एज रिसीपिएंट। ऐसा कोई भी विड्रॉ करो, टीडीएस तो अकाउंट होल्डर के नाम से जाएगा। Yes, sir. Oh, अगर मैं, मेरा अकाउंट है और मैं हेमंत को 2 crore का चेक दे देता हूँ टू बी विड्रॉन इन कैश, टीडीएस मेरे नाम से कटेगा, उसके नाम से नहीं। ठीक है ना। नेक्स्ट, पेमेंट कवर्ड अंडर सेक्शन 194I। पेमेंट क्या पेमेंट कवर है? पेइंग एनी सम, मतलब द बैंकर इज पेइंग एनी सम एज द केस मे बी, एग्रीगेट ऑफ सम, पूरा मिला के बोल रहा हूँ देखो अभी, एग्रीगेट ऑफ सम इन कैश in excess of 1 crore during the previous year from one or more account maintained by such recipient. मतलब TDS कब से deduct होना start होगा? Logically 1 crore से ज्यादा withdraw करोगे तो, पर TDS किस पे लगेगा? पूरे amount पे लगेगा। Hello? Yes sir. Yes sir. Timing of deduction of TDS, obviously at the time of payment. Maximum which can be drawn without TDS is logically 1 crore. 1 crore तक TDS नहीं है ना सर? नहीं है। yes. तो आप पूरे साल में अगर एक बैंकर से 1 crore तक आप विड्रॉ करते हो तो देयर विल बी नो टीडीएस। यस सर। तभी लोग क्या करेंगे, मल्टीपल अकाउंट्स खोलेंगे। हाँ। हाई वैल्यू एसएससी जिनको सच में कैसे डील करना है वो लोग मल्टीपल अकाउंट्स खोलेंगे भाई, एचडीएफसी में एक अकाउंट, आईसीआईसी में एक अकाउंट, हर अकाउंट से एक एक करोड़ के अंदर विड्रॉ करेंगे। यस सर। क्यों? तो आज की तारीख में गवर्नमेंट डज नॉट नो एक बंदे के कितने बैंक अकाउंट्स है, बी प्रैक्टिकल। तो बहुत सारी कोऑपरेटिव बैंक मेरे को अभी भी बताए हु डोंट आस्क द पैन नंबर। अरे बोलो ना भाई। यस सर। सर ये कैश विड्रॉल के लिए रहता है सर?
कैश विड्रॉल। हाँ ना भाई, हाँ सिर्फ कैश विड्रॉल। तो सर ये इतना कैरी भी कौन करते होंगे सर 1 करोड़ के करीब? कैसे कैरी करते होंगे? आराम से कैरी कर सकते हैं बिंदा आवाज। हेमंत को कुछ हेमंत खेलते हैं नहीं सर, मतलब वो रहे तो सर बैंक के अगर हो रही है तो प्रॉब्लम नहीं है, अगर नहीं रही है तो पक्का प्रॉब्लम है। नहीं ना कैरी कर सकते सर, सर 2000 का बंडल इज लाइक 2 लाख रुपीस भाई। नहीं सर वैसा कैरी नहीं सर, मतलब रिस्क फैक्टर हाई रहता ना सर। सर परसों दिल्ली में एक चोरी हुई पता है तेरे को? 9 लोग मिलके चोरी किए, कितना केजी गोल्ड, 40 किलो गोल्ड उड़ा लिया। और सरप्राइज क्या बताए, जिस घर से उड़ाया वो लोग कंप्लेंट भी नहीं किए। 40 किलो गोल्ड मतलब जस्ट इमेजिन, 1 किलो गोल्ड इज रफली 50 लाख। यस सर, 50 लाख इंटू 40 मतलब कितनी कितनी की चोरी है ये? 200 करोड़ से तो 200 करोड़ है क्या? 50 × 4 20 करोड़ की चोरी है। 20 करोड़ की चोरी में जिस घर से पैसा उड़ाया वो बंदा कंप्लेंट भी नहीं देना चाहता, वो बोलता है नहीं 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 हम लोग कंप्लेंट नहीं देंगे बिकॉज़ ये सोना हमारा नहीं है। अरे जस्ट इमेजिन द साइज ऑफ ब्लैक मनी पीपल आर होल्डिंग। चोर के घर से चोरी। हां चोर के घर से चोरी, सुपर भाई। ओह माय गॉडनेस, दिल्ली नोएडा में हुआ देखो केस का देखो। ठीक है ठीक है, पॉइंट क्या है भाई, बाय चांस इफ यू विथड्रॉ इन एग्रीगेट or more than 1 crore then TDS will be deducted at the rate of what you know 2%। yes yahan pe dekho, yahan pe diya 2% for the payment of total amount paid on or after 1/7/2020। yes sir, aapke material mein agar aap dekho aapke paas old material hai in excess of 1 crore hai। yes sir, yes sir, yahan pe main bol raha hu 1 crore cross ke to ha yahan pe bol raha hu 1 crore cross ke to pure pe TDS lagega। Yes, sir. अब गवर्नमेंट क्या की बताएं? जो लोग यहाँ तक क्लियर है? Yes, sir. जो लोग यहाँ तक सेम पॉइंट है, अगर आप देखो ओल्ड सेक्शन न्यू सेक्शन सेम है, ओल्ड सेक्शन वाज इन एक्सेस ऑफ 1 crore, न्यू सेक्शन इज टोटल पे 2%। yes, sir. हाँ, अब न्यू सेक्शन में दे वांट टू कैच दोस पीपल हु डोंट फाइल रिटर्न्स, मतलब हाई वैल्यू हाई कैश विड्रॉल्स है पर साले रिटर्न्स नहीं डालते, तो गवर्नमेंट ब्रॉट दिस पॉइंट, दिख रहा है? यस सर। इन केस ऑफ डिफॉल्ट ऑफ फाइलिंग रिटर्न ऑफ इनकम एडेड बाय फाइनेंस एक्ट 2020, सिंपल लेमैन वर्जन है। अगर आप सुनो प्लीज। यस सर। अगर आप लास्ट 3 साल की रिटर्न नहीं डालते जिसकी ड्यू डेट हो गई, ड्यू डेट टू फाइल रिटर्न इज ऑल्सो एक्सपायर्ड, कंटिन्यूसली यू आर अ डिफॉल्टर बाय नॉट फाइलिंग अ रिटर्न, then आपके लिए TDS rate कुछ ज़्यादा रहेगा, limit कम कर देंगे, 1 crore limit is brought down to 20 lakhs, मतलब indirectly up to 20 lakhs no TDS if you observe, I can highlight for you, up to 20 lakhs, if you don't withdraw up to 20, if you withdraw only up to 20 lakhs no TDS, if you withdraw between 20 lakhs to 1 crore 2% TDS, those who withdraw more than 1 crore 5% TDS on total amount। Yes, sir. रिटर्न भी नहीं डालोगे, बैंक अकाउंट से ह्यूज अमाउंट विड्रॉ करोगे वो भी कैश फॉर्म में, तो गवर्नमेंट वांट टू ब्रिंग दिस पॉइंट। तो ये आपको बिट्स में पूछ सकता है, विच ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शन इज करेक्ट प्लीज सजेस्ट बोल के। इम्पोर्टेंट क्या है, विच 3 years यू आर रिफरिंग टू फॉर विच आई हैव डन अ डिफॉल्ट बाय नॉट फाइलिंग अ रिटर्न। इन केस ऑफ रिसिपिएंट who has not filed the return of income for all the 3 assessment years relevant to the previous year for which is a chodo, for which time limit to file return of income under section 139(1) has expired immediately preceding the previous year in which the payment of the sum is made, padho time limit, yahan se padhna start karo, aise saalon ki return jiska time limit to file return under section 139(1) 139(1) मतलब नॉर्मल ड्यू डेट की बात हो रही है। यस सर। बिलेटेड रिटर्न की नहीं बात हो रही है। यस सर। हैज ऑलरेडी एक्सपायर्ड इमीडिएटली प्रीसीडिंग द प्रीवियस ईयर इन व्हिच द पेमेंट फॉर द सम इज टू बी मेड। एक बार सोचो, एक्चुअली मैंने यहाँ पे वर्किंग करके डाल दिया है, दैट इज 16-17 ऑनवर्ड्स, एक बार देखते हैं। हेलो। यस सर। 16-17 सुनना है प्लीज, 17-18, 18-19, 19-20, सुना है? 20-21, सुनो। yes, सर। yes, इसका रिटर्न यहाँ पे जाएगा? यस सर।
इसका रिटर्न अभी जाएगा तो इस साल के लिए अभी रिटर्न डालने का टाइम है ना. यस सर. यस सर. तो वो क्या बोल रहे, टाइम एक्सपायर हो जाना चाहिए. तो इस साल के तो अभी टाइम बचेगा ना 2020. हाँ तो ये इसको इग्नोर करो आप. 18-19 का अगर 18-19 का रिटर्न एक्सपायर हो गया फॉर 2021 के लिए, 17-18 का भी एक्सपायर हो गया, 16-17 का एक्सपायर हो गया. तो विच 3 इयर्स यू डिड नॉट फाइल रिटर्न, दीस 3 इयर्स यू डिड नॉट फाइल रिटर्न, इन तीनों साल में आप रिटर्न नहीं डाली. यस सर. 16-17 की रिटर्न, 17-18 का रिटर्न, 18-19 का रिटर्न. यस सर. 16-17 का रिटर्न का ड्यू डेट लॉजिकली यहां पे रहेगा. यस सर. 17-18 का यहां पे रहेगा, 18-19 का यहां पे रहेगा. मतलब ऑलरेडी डेट्स तो एक्सपायर हो गए ना, 2021 में तो नहीं डाल सकते आप अभी. यस सर. देयर बी गवर्नमेंट सेज यू आर अ कंटीन्यूअस डिफॉल्टर बाय नॉट फाइलिंग रिटर्न. यस. इफ यू आर अ कंटीन्यूअस डिफॉल्टर बाय नॉट फाइलिंग रिटर्न, डू वन थिंग. छोटे आदमी जो 20 लाख के अंदर विड्रॉ करते हो, चलो नो टीडीएस. 20 लाख से 1 करोड़ तक व्हाट इज द टीडीएस? 2% हां. अगर आप 1 करोड़ से विड्रॉ करते हो पूरे अमाउंट पे 5%. यस सर. लोग भी देर हुशार है, विड्रॉ करो ये लोग कहीं कर मानो अकाउंट अकाउंट ट्रांसफर करा कर बीका बीका अकाउंट से पैसा निकलवा लेगा. अरे मैं लोग करवाना वैसा, मतलब देखा है ना प्रैक्टिकल इसमें ट्रांसफर करा के उसके अकाउंट से निकलवा के दे विल यूज 20 लाख के अंदर ही है ना विड्रॉल. और उस लोन को फिर से पेमेंट कभी तो फ्यूचर में आएगा ना, बिकॉज यू हैव शोन इट एज अ लोन ट्रांजैक्शन. यस. ठीक है. फ्रेंड मस्ट अंडरस्टैंड देयर आर मेनी पीपल हु डील एक्सक्लूसिवली विद कैश, बट दोस पीपल यू कैन नॉट अप्लाई दिस सेक्शन. लाइक लेमैन वर्जन, मैं एटीएम भरने का काम करता हूँ यार. तो मैं तो रोज करोड़ों में पैसे निकालता हूँ ना. रोज भी चलो यार 50 लाख रुपए रोज मैं कैश हैंडल करता हूँ. तो साल के अगर 200 दिन भी काम करता हूँ, 50 lakhs into 200 मतलब huge amount I'll withdraw ना. Yes. So you cannot keep on deducting TDS. तो मेरे तो आधे पैसे TDS में घुस जाएंगे. Yes. The government says थोड़े लोगों को this section will not apply. So have a look. Nothing contained in this section shall apply to any payment made to. अगर इनको पेमेंट कर रहे हो नो टीडीएस, गवर्नमेंट बैंकिंग कंपनी कोऑपरेटिव बैंक पोस्ट ऑफिस बिजनेस करेस्पोंडेंट. बिजनेस करेस्पोंडेंट का डेफिनेशन पढ़ाया था जीएसटी में. यस सर. यस सर. वाइट लेबल एटीएम टेलर मशीन ऑपरेटर और एनी अदर पर्सन हैज बीन नोटिफाइड. एज ऑफ टुडे नथिंग इज नोटिफाइड. बोलो ना भाई. यस सर. शैल वी राइट? यस सर. तो यू राइट, आई विल सिंपली कॉपी. ये मिटा, दूसरे ले रहने दो, मिटा रहने दो सर. वैसे भी मैं तो लिख लिया. ओके ओके. मैं भी लिख लिया. ओके ओके. मैंने रख दिया है सर. तो क्या करेंगे, सिंपल सिंपल वर्ड्स में लिखेंगे, यही लिख लेंगे सर. सिंपल वर्ड में लिख सकते हैं. सिंपल वर्ड में लिख लेंगे. यस सर. चलो आ जाओ फिर लिखेंगे. कम सेक्शन नंबर 194N. मतलब इनडायरेक्टली गवर्नमेंट कैश विड्रॉल्स के लिए बहुत स्पेसिफिक हो गई है, राइट? सर अभी कैश ट्रांजैक्शंस और कम करना बोल के कर रहे हैं ना सर अभी. करेक्ट. एनी बैंक इंक्लूडिंग cooperative bank and post office. Do you agree? Are bolo na. Yes sir. Yes sir. Pay should be resident person. TDS kiske upar hai? On cash withdrawal. Only if total withdraw exceeds how much? 1 crore. Please, withdrawal does not mean you are doing self withdrawal. You can ask someone to withdraw on your behalf. Come on. Yes. Point number four.
रेट ऑफ टीडीएस कितना है सर? एट द रेट ऑफ 2%. ओल्ड सेक्शन में शायद 1 है, देखो आप. यस सर 1 है, 2 है, 2 है क्या? ओके. पॉइंट भाई देखे तो साले इनकम भी नहीं है, मेरा पैसा मैं खुद विड्रॉ कर रहा, फिर भी टैक्स गवर्नमेंट को लगा टीडीएस. डोंट वरी यार, जितना टीडीएस यहां पे डिडक्ट हो जाएगा ना, उतना एडवांस टैक्स कम कर देंगे. यस सर. बिकॉज़ दिस इज नॉट इवन एन इनकम ना, खुद का पैसा खुद विड्रॉ करने से क्या कुछ इनकम बनती है? नहीं बनती ना. यस सर. टाइमिंग ऑफ डिडक्शन ऑफ टीडीएस एट द टाइम ऑफ पेमेंट, डू यू एग्री? अरे बोलो ना. यस सर. राइट. नोट नंबर 1. If the aggregate cash payment exceeds 1 crore, then aggregate amount would attract TDS. Bolo na sir. Then aggregate amount would attract TDS. पूरा 2% टीडीएस पूरे पे लगेगा. यस सर. पूरे पे. यस सर. नो डाउट दिस पॉइंट विल बी एप्लीकेबल ओनली फ्रॉम 1/7/2020. यस सर. अगर यस सर कंफ्यूज नहीं कर रहा हूं, अगर शुरू के 3 महीने में मैंने 1.2 करोड़ विड्रॉ किया शुरू के 3 महीने में, तो 20 लाख पे 2%, फिर अभी से पूरे अमाउंट पे 2%. Yes, पिछला अमाउंट छोड़ दो. यस सर. एम आई क्लियर? यस सर. ठीक है चलो. पॉइंट नंबर 2, इन केस ऑफ कंटिन्यूअस डिफॉल्ट बाय नॉट फाइलिंग, रिटर्न ऑफ इनकम फॉर प्रीवियस ईयर 16, 17, 18, 19, ठीक है? ये ध्यान से, ये 3 स्लैब्स नहीं है, केसेस है. यस सर. केस 1, केस 2, केस 3. यस सर. केस 1 less than 20 lakhs, less than or up to 20 lakhs लिख सकते हो ना? यस सर. नो टीडीएस. फिर यहां पे 20 lakh to 1 crore, करेक्ट है ना? हां सर. हां सर. Exceeds 20 lakhs but does not exceed 1 crore, then 2% on total amount. Do you agree? Yes, sir. Exceeds 1 crore, 5% on total amount. 5% on total amount. Bolo na bhai. Yes, sir. Yes, sir. अच्छा सेक्शन है. यस सर. तो कैन यू प्लीज राइट रिफर पेज नंबर बोल के. यस सर. हां मैं तो पेज उठा के लेके आ जाता हूं. 212 द पेज ही लेके आ जाता हूं. पर प्रॉब्लम आपका तो पेज अपडेटेड नहीं है ना? नो यू कैन नॉट रिफर. सॉरी यू कैन नॉट रिफर दोस पेज, यू हैव टू रिफर दिस पेज ओनली. नहीं इस पे बुक में लिखना कि रिफर नोट नोट्स. हां वेरी गुड. बुक में तो कट कर देंगे तो बेटर है. मेरा आइडिया है बुक में कट कर दो तो ही बेटर है. हां सर. कट हम शॉर्ट हो गया. बुक में मतलब कौन से प्रिंटेड मटेरियल में? हां यस सर. क्या सिलेक्शन चले गया? हां नहीं सिलेक्शन कौन दे दिया जी वो? ठीक डिलीट. हां ऊपर है ना सर कट का. पूरा डिलीट ही मार दिया. अंडू ऐसे कर लेता हूं बेटा. यू
रोज यूज करते रहे तो समझ में आता। छोड़ो बेकार। डन भाई? यस सर। तेरी तो क्यों नहीं आ रहा सिलेक्शन? ओके यार शायद से साइज छोटा है। नहीं वैसा कुछ नहीं रहता। तो भी ले ले भाई हेमंत, कुछ गड़बड़ है। आया आया। ओहो प्रॉब्लम है बताए। इट इज टेकिंग ओनली दिस रिटन पार्ट। डिलीट करना ही पड़ेगा ना मेरे को। डिलीट कर देता हूँ, मे बी आई विल डू लेटर, है ना? नो आई अंडरस्टूड। कितना नीट आ गया देखो। चलो जाएंगे ले ले रहा हूं। डोंट वरी, आई विल शेयर दिस विद यू इफ यू वांट। Yes, अब लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ, ठीक है? ओके, लास्ट सेक्शन ले लेंगे। कम ऑन, वी विल गो टू द लास्ट सेक्शन। चलो नेक्स्ट सेक्शन हेडिंग डालो भाई। ओ सेक्शन नंबर 194 ओ ओ नहीं है सर, 194 ओ इजी है, लेंथी नहीं है, बहुत सिंपल है, एकदम सिंपल है। बुक में नहीं है 194 नहीं है 194 ओ। आ जाना सर, टीडीएस से प्रॉब्लम आ जाना बस। हाँ आएगा, इम्पोर्टेंट है। टीडीएस ऑन पेमेंट्स, टीडीएस ऑन पेमेंट मेड बाय ई कॉमर्स ऑपरेटर टू ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट्स। टीडीएस ऑन पेमेंट्स मेड बाय ई कॉमर्स ऑपरेटर टू ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट्स। सुनो आराम से, क्या जल्दी है सुनो। ऑलरेडी बहुत बार बता चुका हूं, अमेज़न पे बहुत सारे सेलर्स हैं और उसे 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 15 गुना 20 गुना 25 गुना 100 गुना बायर्स है। यस सर। तो सी मोस्ट ऑफ द टाइम अमेज़न डज नॉट डू एनीथिंग, इट्स एन एग्रीगेटर। यस, वो सेलर को बायर को मिलाता है। यस सर। तो गवर्नमेंट क्या बोली भाई, अमेज़न व्हेन यू आर मेकिंग सो मच पेमेंट टू योर सेलर्स who are selling goods through your platform, why don't you deduct TDS? तो अभी लेके आए वो लोग, every payment made by you should attract TDS at the rate of 1%. अगर जो लोग time नहीं देते, उनके लिए special rate है 5%. अभी तो Amazon वाला क्या पूछा, पता है? Doubts पूछता हूँ देखो, Amazon वाला क्या पूछा? Sir, sales made by a seller during the day is 5 lakhs. Example यार. Sales made by a seller during the day is 5 lakhs. उसमें से हमारा commission 1% 5,000 will deduct. What we pay to the seller is only 4,95,000. On what amount shall be deducted? Yes, government said gross amount. For 5 lakh. हाँ, 5 lakh. पूरे 5 lakh पे TDS काटो. Because indirectly उसकी sale value 5 lakh है. वो 5 lakh से आपको 5000 रुपए commission दे रहा, जो आपकी income है फिर से. Yes sir. Oh. Then, yes. His gross income is 5 lakhs only, na? Yes sir. So when an e-commerce operator, maybe resident, maybe non-resident, is making payment to any person who is nothing but the recipient, maybe resident, may not be a resident. Yes sir. Using that e-commerce platform, they're making sales for which collection is made by e-commerce operator. In turn, they pass the amount to whom? To the e-commerce participant. Yes, sir. So did a TDS at the rate of 1%. Naya section is dhyan se. Am I clear? Yes, and yes, this section is introduced only from 1st October 2020. Thoda late aaya section. Bolo na bhai. Yes, sir. Yes, sir. Iske pehle nahi tha sir. TDS nahi koi nahi, thoi koi nahi. No TDS. Shall we? Yes, sir. Ek baar dekho please. Pair kon hai? E-commerce operators. Hello. Yes sir. Yes sir. Recipient कौन है? Any person? Any person. मतलब seller में भी resident और seller में भी non-resident. Yes. 194 O के नीचे क्या covered है? Gross amount of sale of goods or services facilitated by e-commerce operator. Yes sir.
अगर अब मेरा मेरा अगर एक्सप्लेनेशन देखो, मैंने सिर्फ गुड्स का एग्जांपल दिया है, पर गवर्नमेंट वांट टू कवर सर्विसेज आल्सो इफ यू ऑब्जर्व। यस, मतलब अर्बन क्लैप है ना, वो भी कवर्ड हो जाएगा यहाँ पे, हाउस जो है वो भी कवर्ड हो जाएगा, ओला यूबर सब कवर हो जाएंगे यहाँ पे। यस सर, यस सर, इसका डिडक्शन है रूटीन। हेलो, मैक्सिमम अमाउंट व्हिच कैन बी पेड विदाउट टीडीएस, आपको पता है, इफ यू आर मेकिंग पेमेंट टू रेसिडेंट इंडिविजुअल हुज टर्नओवर डज नॉट एक्सीड 5 लाख इन द होल फाइनेंशियल ईयर, देयर इज नो टीडीएस। यस सर, छोटे छोटे सेलर्स हैं अमेजोन पे, तो उनको उनको मत पकड़ो भाई, छोड़ दो, बिकॉज खाली पीले उनका टीडीएस डिडक्ट कर देंगे, वो बेचारा बाद में रोता फिरेगा, बोलेगा मेरे को रिटर्न डालो कोई, बिकॉज अनलेस एंड अंटिल यू डोंट फाइल रिटर्न यू विल नॉट गेट रिफंड। यस यस, खाली पीले को बोलते छोड़ो, छोटे सेलर्स को नहीं फंसाएंगे। यस सर, बोलो ना भाई। यस सर, रेट ऑफ टीडीएस कितना है? 1% है, अगर पैन नहीं है तो 5%, मतलब 206AA का एप्लीकेशन नहीं है यहाँ पे। यस सर, ध्यान से। हाँ, तो एप्लीकेबिलिटी बोल दिया। यस सर, ई-कॉमर्स ऑपरेटर डेफिनेशन पढ़ लो, ई-कॉमर्स पार्टिसिपेट का डेफिनेशन पढ़ लो। ड्यूटी टू डिडक्ट टीडीएस इज ऑन ई-कॉमर्स ऑपरेटर, फॉर हुम दे आर डिडक्टिंग टीडीएस, फॉर ई-कॉमर्स पार्टिसिपेंट। पार्टिसिपेंट, बट दैट ई-कॉमर्स पार्टिसिपेंट शुड बी अगेन व्हाट यू नो, अ रेसिडेंट ऑफ इंडिया। यस सर, पढ़ लो प्लीज। यस सर, ये बुक में नहीं है क्या सर, न्यू सेक्शन? नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। शेयर करता हूँ व्हाट्सएप पे, डोंट वरी। शैल आई? यस यस सर। तो रिलैक्सेशन, दिस इज अ रिलैक्सेशन पॉइंट, व्हाट इज अ रिलैक्सेशन गिवन, यू नो कहाँ है वो पॉइंट, कहाँ है इंडिविजुअल का? 5 लाख का नहीं, इंडिविजुअल के वर्ड का है यहाँ पे लास्ट में, ओनली टू रेसिडेंट इंडिविजुअल और एचओएफ। सो इन द केस इफ यू आर मेकिंग पेमेंट टू अ रेसिडेंट इंडिविजुअल और एचओएफ हुज टर्नओवर डज नॉट एक्सीड हाउ मच सर, 5 लाख इन अ फाइनेंशियल ईयर, देन देयर इज नो टीडीएस। अब ध्यान से सुनो, turnover via this e-commerce operator or his total turnover, देखो मत। ये e-commerce operator का है। e-commerce operator से turnover या खुद का turnover? e-commerce operator से। हाँ, very good। मतलब अगर मैं Amazon और Flipkart में दोनों में seller हूँ और यहाँ पे 4 लाख वहाँ पे 4 लाख है मेरा turnover, तो दोनों भी TDS deduct कर सकते। Yes। मतलब turnover के लिए मैं कुछ भी नहीं बताऊंगा उनको, मेरे तरफ से कोई डिक्लेरेशन नहीं जाएगा, दे हैव टू फाइंड द टर्नओवर बाय देमसेल्फ कि अश्विन गिल्डा हमारे थ्रू कितना सेल कर रहा है। यस सर, यस सर, यस सर, ठीक है। अगर टीडीएस सर ने पैन नहीं दिया, आधार भी नहीं दिया, और आधार को के भी दिया, देखो हेलो, हां आधार आधार आधार, यस सर, देन टीडीएस विल डिडक्ट एट द रेट ऑफ 5%, शैल बी? यस सर, चलो सुपर, लिख लेंगे भाई, easy and not a big deal. Pair, any person being e-commerce operator resident रह सकते हैं, non resident भी रह सकता है। yes sir, yes sir, pay resident e-commerce participant, pay should be resident e-commerce participant, TDS on what? TDS on gross amount. Yes sir, paid to e-commerce participant. Yes sir, यहाँ पे important word है gross amount paid to e-commerce participant, ये हो गया TDS on what, right? Next, rate of TDS 1%, at the rate of, नहीं रे 1 रे बाबा, वही बोला सर, 10 बोला ना, नहीं नहीं 1 बोला सर, एट द रेट ऑफ 1%, बोलो 10% टीडीएस कट देगा बेचारे, कोई कोई लोग तो 3-3% मार्जिन से काम कर रहे हैं, उनका 10% मतलब वो तो लॉस ही कर ले रहे बेचारे टीडीएस में। नो प्लान 1% भी बहुत ज्यादा है सर, बिकॉज जो बल्क में कर रहे हैं उनके लिए 1% प्रॉफिट में हिट है ना वो। यस सर, उतना वर्किंग कैपिटल आपका डिस्टर्ब हो जाएगा ना। यस,
at the rate of 1% bracket low, if no PAN or Aadhaar, जिनके पास PAN नहीं है उनके पास Aadhaar is submitted, then 5%. बोलो ना भाई. Yes sir. If no PAN, then 5%. और क्या है रे? Timing of deduction of TDS. Routine है ना? At the time of payment, at the time of credit, which of these earlier? At the time of payment, at the time of credit, which of these earlier? Yes, sir. Super. Special point है ना? एक point. Note. Special point है ना भाई? Notes. Point number one. TDS would be on gross amount. TDS would be on gross amount. Yes. That is before considering any commission of e-commerce operator. Do you agree? Yes, sir. Before considering any commission of e-commerce operator. Point number two. 194O is applicable from 110-2020. Correct. Yes, sir. Point number three. Yes. If e-commerce participant is, if e-commerce participant is resident individual or resident HUF, whose turnover through e-commerce operator does not exceed rupees 5 lakhs, no TDS. Do you agree? Yes, sir. No TDS. Bas utna hi hai. Point number four, refer below. Khatam. What is below? Below is below. ये पूरा लेके आना पड़ेगा. ये डिलीट मारना ही पड़ेगा पहले तो. इसको कैसे डिलीट मारते हैं? कैसे मारते हैं भाई? डिलीट. या. चलो भाई कॉपी किया यहां पे आके पेस्ट किया. डन. यस सर. तो प्लीज कम टू वंस इंट्रोडक्शन. एक बार इंट्रोडक्शन में आ जाओ. पूरे अमेंडमेंट्स भी कवर कर रहा हूं देखो पहले ले. ओके ये बोलो ना भाई. Yes, sir. यहाँ पे हम लोग एक पॉइंट लिख के गैप छोड़ दिया कि बाद में पढ़ेंगे बल्कि फिर मैं बोला थर्ड पॉइंट में. ना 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 हाँ थर्ड पॉइंट वो सेक्शन नंबर कहाँ चल के देख रहा मैं. या नो प्लीज आइडेंटिफाई. हेलो हेलो. प्लीज आइडेंटिफाई अंडर विच सेक्शन टीडीएस वुड बी ओनली ऑन पेमेंट बेसिस. प्लीज बोलो आप लोग बोलो. 194 पूरे साल में एक बार ही टीडीएस पेड बाय रेंटर. यस सर. एलए है. आईए है. एलए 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 है ना. एलए है सर. आईसी तो है पेमेंट ऑफ क्रेडिट विचर्स अर्लियर. एम क्या है सर. पेमेंट और वो दोनों है सर. पेमेंट एम है इंडिविजुअल का पेमेंट ना सर. एन है सर. एन है सर. एम ऑफ पेमेंट कैश विड्रॉल ओ पेमेंट ऑफ क्रेडिट नॉर्मल बस इतने ही सेक्शंस है. Yes. एक दो तीन चार पांच छह सात आठ टोटल 8 सेक्शंस में टीडीएस इज डिडक्टेड ओनली एट द टाइम ऑफ पेमेंट. यस सर.
हम लोग जब पढ़ते थे दो थे, अब इतने सारे हो गए. शैल वी? यस सर. हाँ, यहाँ पे लिखना पड़ेगा पॉइंट नंबर थ्री. इंट्रोडक्शन में यू टू अपडेट टाइमिंग ऑफ डिडक्शन ऑफ टीडीएस पॉइंट नंबर थ्री. यू टू अपडेट योरसेल्फ. तो अभी सेक्शन नंबर लिखने का कुछ मीनिंग सन में आएगा आपको. कोई पहले बोल देता तो नहीं सन में आता. इट्स 192 A 194 194 B 194 BB. हाँ जी. और 194 N 194 B हो गया. C D A नहीं D A है रे बाबा, बीच में तुम लोग भाग रहे हो बहुत. 194 D A receipts are from life insurance policy. 194 D A D O L E F G H H नहीं है I I I भी नहीं है 194 L A you are right और 194 N. एक दो तीन नौ सेक्शन आ गया, आठ सेक्शन हो गया. देखो यस सर, इन ऑल दिस सेक्शंस यू डिडक्ट टीडीएस ओनली ऑन पेमेंट बेसिस. Yes. In all other sections, TDS will be deducted only on what basis? Only on payment basis or credit basis, whichever is earlier. Yeah. And one is special. Yeah. So this covers majority of your chapter, huh? Yes, sir. So एक बार दो मिनट मुझे और time दो. Let's browse through the material. Did we miss anything which you need to read? सुनो, hello. Yes, sir. सुन आराम से. COVID का एक relaxation आया था. Yes, sir. लास्ट ईयर जब कोविड था तब तो भयंकर पैंडेमिक था ना सर, एकदम भयंकर लॉकडाउन था. उस टाइम पे कैश क्रंच इतना हो गया था लोगों के हाथ में, पीपल वर गेटिंग मनी नेट ऑफ टीडीएस. तो सीताराम ने सजेशन किया था, फाइनेंस मिनिस्टर ने, काम करेंगे भाई 75% लेट द मनी गो टू गवर्नमेंट पॉकेट, लेट 25% मनी कम टू द रिसिपिएंट बैंक. तो गवर्नमेंट बोला था इन ऑल सेक्शंस रेट शुड बी ब्रॉट डाउन टू 75%. अगर 10% है तो 7.5 कर दो, 1% है तो 0.75 कर दो. एंड दिस इज कंप्लीटली एप्लीकेबल फॉर योर एग्जाम. अभी मेरे को नहीं पता वेदर आईसीए विल टेस्ट यू टू फाइंड आउट दैट टीडीएस अमाउंट. इफ दे आस्क यू टीडीएस अमाउंट, इट शुड बी अमाउंट इनटू 10% इनटू 75%. नीचे भी आपको राइट है, क्या नोट अब हो गया कोविड का रिलैक्सेशन है तो पता ही रहेगा. So most of the payments which are made in 2021, that is with effect from 14th May 2022, 31st December 2021, March तक, अभी परसों हो गया ना March. Yes, this will attract TDS at the rate of 75% of the section rate. Hey, ध्यान से 206AA में cover है क्या देख लेना एक बार. Those people who don't submit PAN वो भी covered है क्या देख लेना, because अभी लिखा नहीं मैं. ठीक है, that is my doubt. I will see and explain. वहां पे भी 75% लॉजिक लगाना है नहीं लगाना है नहीं पता ना. यस सर. जो देख के बताता हूं मैं. ठीक है, देखो मतलब डिस्कस करें तो मटेरियल बनाते समय डाउट नहीं आया, पढ़ाते समय डाउट आ रहा. देखो ठीक है, 206AA तो सिंपल सेक्शन है. इफ यू डोंट, इफ द पेई डज नॉट प्रोवाइड अ वैलिड पैन खुद का, और यू डोंट इवन प्रोवाइड अ पैन, देन टीडीएस शुड बी डिडक्टेड एट द रेट इन फोर्स ऑफ 20% व्हिच इज हाई. नीचे तीन रिलैक्सेशन दिए हाँ, नीचे तीन रिलैक्सेशन दिए देखो. 206AA कहां-कहां पे अप्लाई नहीं होगा? इट विल नॉट अप्लाई टू अ नॉन रेसिडेंट व्हेन यू आर मेकिंग पेमेंट टू नॉन रेसिडेंट और टू फॉरेन कंपनी, फॉरेन कंपनी और वेयर एमएमआर हैज बीन प्रिस्क्राइब्ड लाइक आईपीएफ. यस सर. एंड 194A जस्ट नो व्हाट यू हैव कंप्लीटेड. यस सर. इट इज ओनली 5% नॉट 20%. यस यस. अभी पढ़ाएंगे तो सॉल्व में आ रहा सर. सरचार्ज 99% कहीं पे भी सरचार्ज नहीं है एक्सेप्ट सैलरी केस में और पेमेंट टू अ नॉन रेसिडेंट और फॉरेन कंपनी. नॉन रेसिडेंट यस सर. सैलरी पेमेंट में है, नॉन रेसिडेंट और फॉरेन कंपनी केस में यू हैव टू ऐड सरचार्ज. गवर्नमेंट को डर है फिर से साले भरेंगे नहीं भरेंगे नहीं पता ना, भाग जाएंगे इंडिया के बाहर. तो बेटर पेमेंट जाने के पहले टीडीएस रोक दो, काम खत्म, सरचार्ज भी रोक दो. सेस का भी सेम लॉजिक है, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस. सैलरी के केस में, नॉन रेसिडेंट केस में, फॉरेन कंपनी के केस में यू हैव टू डिडक्ट टीडीएस इंक्लूडिंग सरचार्ज एंड सेस. यस सर. यस सर. अरे बोलो ना भाई. यस सर. हां जी, 192 आई हैव कवर्ड.
यस अभी और कवर करता हूँ सर, डोंट वरी, अमेंडमेंट क्लास में विल कवर, डोंट वरी। हाँ 192A है, कवर कर दिया मैं। 193 कवर्ड, 194 न्यू सेक्शन है फाइनेंस एक्ट 2020 अमेंडमेंट है, ध्यान से कवर्ड। यस सर 194A आल्सो कवर्ड, दो अमेंडमेंट से कवर कर दिया। 194B एंड BB कवर्ड, 194C पे कॉन्ट्रैक्टर्स कवर्ड, कॉन्ट्रैक्टर्स में अमेंडमेंट था वो भी कवर किया, खुद भी सप्लाई करो और अपने एसोसिएट से सप्लाई करो, उस पे टीडीएस कटेगा, इट विल नॉट बी टीडीएस परचेस फ्रॉम आउटसाइडर्स। यस सर डी कवर्ड है, डीए कवर्ड है, डीए, हाँ डीए कवर्ड है। ए डीए में रेट 5% लिखा है, 10% लिखा है, चेक कर लो एक बार। सर आप 5% लिखा है मगर है 10% एक बार आप देखिए डीए में क्या। हाँ सर डी डी में सर डीए में तो बराबर लिखा है 5% लिखा है सर। डी में क्या 10% हो गया क्या? एक बार डीजीएच वाला नोट में देखिए जरा। हाँ एक मिनट एक मिनट समझ रहे हैं, आई चेक द इंटरनेट आल्सो वंस, वन मिनट। अगर मैं 10 लिखा हूँ तो 10 ही रहेगा ले, वन मिनट हाँ जस्ट वन मिनट। इसको इनकम टैक्स एक्ट ना, इनकम टैक्स एक्ट पहले ही बोल सकता था ना यार, गलत बोल रहे बोल के। नहीं सर मेरे को भी डाउट था, मैं आखिरी में कुछ नहीं सोचा। वो क्या बोल रहा है, 80D ना, नहीं 80D क्या, 194 D सर्च इंश्योरेंस मैनेज देख रहा। Aggregate of such amount. Any person responsible to receive by way of commission for solvency insurance business, including share the amount of credit or payment at the time of insurance. As per the rates in force बोल रहा है, rates in force मतलब मेरे को भी वो देखना पड़ेगा। भूल गया, TDS के rates are not given in the income tax act ना, they are given in finance act. Yes, finance act. Finance act देखना पड़ेगा, finance act 2020 TDS rates. चल भी वन मिनट क्लियर टैक्स में देख लेता हूँ, पता चल जाएगा ना। 194D ना भाई, 5% विद इफेक्ट फ्रॉम 16/16, 10% फ्रॉम दिस वन, 5 ही है यार, करेक्ट ही है सर, मगर 10 अच्छा 10 कट हो गया सर, 10 कट हो गया, 5 ही है, करेक्ट लिखा है ना, डोमेस्टिक कंपनी 10, डोमेस्टिक कंपनी 10 है सर, नहीं है हर जगह पे 5 ही है, यूनिफॉर्म हो गया इफ आई एम नॉट रॉन्ग, ठीक है देख लो 5% है, डोंट वरी मैं बता रहा सर, बट द टीडीएस रेट अंडर सेक्शन 194D इज 3.75 फॉर नॉन कंपनी डिडक्टिव्स एंड 10% फॉर डोमेस्टिक कंपनी डिडक्टिव्स फॉर पेमेंट फ्रॉम 14 मई टू 31 मार्च 2020 2021। हां ठीक है देख लो भाई जो भी है, नहीं तो अमेंडमेंट क्लास में फिर से देख लेंगे, ठीक है। यस सर ठीक है, चलो चलो 5% है सर, 5% I mean amendment है ना, earlier the limit was 1,80,000, now the limit has become how much you know, 2,40,000 rent, aggregate rent paid during the year. इसको आप monthly, इसको आप monthly मत convert कर देना, 2,40,000 divided by 12 months, indirectly 20,000 per month, ऐसा कुछ भी नहीं है। Yes sir. मैं सिर्फ 4 महीने का rent भर रहा, example 50,50,50,50, then also no TDS. पूरे साल में 2,40,000 से ज़्यादा रहेगा तो TDS पूरे amount पे, ठीक है? Yes sir. काम खत्म हो जाएगा। मोस्ट इम्पोर्टेंट सेक्शन फॉर दिस अटेम्प्ट एटलीस्ट 192 नहीं पूछता, 192A नहीं पूछता, 193 नहीं पूछता, 194A खादिर भाई yes, sir. लिख लो भाई नेक्स्ट अटेम्प्ट है ना, इसलिए छोड़ दिया। 194A नहीं है, देख रहा मैं
194 मोस्ट इम्पोर्टेंट यस बी नहीं है बीबी नहीं है सी ओके रिलेटिवली इम्पोर्टेंट डी जी एच रूटीन है डी ए बी रूटीन है जे इम्पोर्टेंट आई ऑल्सो इम्पोर्टेंट वाई अमेंडमेंट के कारण हेलो अमेंडमेंट के कारण आईबीआई अब रूटीन तो याद करना ही पड़ेगा जो 50 लाख से वो सब रूटीन है एल ए आई ए में आई ए क्या है 50 लाख से ज्यादा ना ठीक है रोटीन है वो भी छोड़ दो ऐसे तो पूछेगा ही नहीं भगवान भरोसे छोड़ो 194 एम सुपर इम्पोर्टेंट एन सुपर इम्पोर्टेंट ओ सुपर इम्पोर्टेंट एन और ओ तो डबल स्टार दे दे रहा हूं मैं जो डबल स्टार दे रहा हूँ उसको ध्यान से पढ़ लेना भाई yes, दो रेटिंग दे दी डबल स्टार सिंगल स्टार ठीक है yes. बाकी के भी स्टार है दिख रहे नहीं है बस आपको इम्पोर्टेंट है यार ठीक है पढ़ लेना ये 194 194 जे 194 एन और ओ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एक बार रिकॉर्डिंग रोक दे रहा हूं डन विद सिलेबस यस yes.